Then comes the second, the Swadhisthan chakra. From above, that is the third chakra, which is, we can physically speak, it's behind the navel. It is behind the navel, not in the spinal cord, because if you will cut somebody's spinal cord to find where these chakras are, you will not find anything at all. Right? But physically speaking, the location is behind the navel, in the region of the spinal cord, but it is at a subtler level, or should I say, in the subtle body. Above the Manipurak chakra is the Anahat chakra. Above the Anahat chakra, physically speaking, it is behind the heart. Then comes the Vishuddhi chakra in the throat region. And then comes the Agya chakra, that is the mid center of the eyebrow, the Agya chakra. And if we look from the spinal point of view, then that is the area where the medulla oblongata is. Right? Now this chakra, the Agya chakra, Agya means to order. Right? Agya means who can give order? Who has authority to give order? Now who has authority to give order? The Guru has the authority to give order. Hence this sixth chakra is called the Guru chakra. Got it? मैं फिर से कहती हूँ मूल में हमारी मूलाधार चक्र है पहला हड्डी में नहीं है और स्पाइनल कॉर्ड में भी नहीं है लेकिन हम फिजिकली ये कह सकते हैं कि उस एरिया में ये एक्टिविटी हो रही है तो चक्र भी डॉर्मेंट है और शक्ति भी डॉर्मेंट डॉर्मेंट मतलब जैसे सोया हुआ सांप हो तो बस पड़ा है एकदम कुंडली सी मार के तो 3.5 कुंडली लगाए हुए ये कुंडलनी शक्ति कुंडल माने कॉइल्ड अप कुंडली माने कॉइल्ड अप 3.5 एंड इट इज देयर अगर इस शक्ति को साधनों के द्वारा जागृत किया जाए तो चक्र जागृत होगा तो ऊर्जा जागेगी और ये फिर कुंडलनी शक्ति दूसरे चक्र तक जो है स्वाधिष्ठान स्वाधिष्ठान से बाद तीसरा मणिपूरक नाभि के पीछे पड़ेगा फिर चौथा अनाहत वो हृदय के पीछे फिर आपका ये विशुद्धि चक्र हुआ और फिर आपका आज्ञा चक्र हुआ तो इस आज्ञा चक्र को गुरुस्थान भी कहते हैं योग में एक तरीका तो ये है वो कहते हैं पहले मूलाधार चक्र को जागृत करें फिर स्वाधिष्ठान फिर मणिपूरक फिर अनाहत फिर विशुद्धि और फिर आज्ञा तक आए पर बहुत से संप्रदायों में इन चक्रों को जागृत करने की कोई बात नहीं की जाती है और सीधे यहीं ध्यान करने की बात कही जाती कबीर साहब ने कही चरणदास ने कही दादू दयाल संत ने कही जितने संत मत के महात्मा हैं उन सब ने यहीं ध्यान करने के लिए बात कही उन्होंने बाकी चक्रों का नाम भी नहीं लिया कहते बस यही काफी है अगर हम यहाँ अपने ध्यान को केंद्रित कर पाते हैं तो आपके मन को एकाग्र होने में मन को शांत करने में और बहुत सी दिव्य शक्तियों को जागृत करने में सुविधा और सहजता हो जाएगी बट आई ऑलवेज से दिस दैट इफ यू हैव नॉट प्योरिफाइड योर सिस्टम एंड इफ यू हैव नॉट प्योरिफाइड योर चित्ता योर सबकॉन्शियस एंड यू अवेकन दिस डॉर्मेंट एनर्जी दैट कैन बी रियली डेंजरस ऑल्सो Because you wouldn't know what to do with that energy and all the powers which get unleashed with it. I give you one example. One sadhak started doing the Bhrumadhya Dhyan and it went on for almost 6 months
he would give more than 2 to 3 hours every day. He would sit down and just do this one dhyana. And with focusing on the mid eyebrow, what happened that he would get premonition about the events which are going to happen. Then a time came that whatsoever he would speak, that would happen. So these two things randomly started happening. Then all that power trip came in. And then he thought he can do anything, whatever he wants to do. One time, he tried this power on somebody who was much higher and stronger than him. And then this energy backfired. Meaning if you give a loaded gun to a 10-year-old kid, what will this kid do? Can kill you, the father or mother who has given this, or he can kill himself, because the child doesn't know what the implications can be. Hence in the yoga, I feel and I insist very strongly that one should always follow the proper structure of doing the sadhana, especially the chakra awakening sadhana. और सबसे आसान चीज ये है कि अपने जीवन में सत्व गुण को पहले बढ़ाना चाहिए. नंबर वन. दो, आपके जीवन में सत्कर्मों को बढ़ाना चाहिए. तीन, आपके मन में से राग द्वेष को हटाना चाहिए, नैतिक शुद्धता जिसे हम कहेंगे. चार, आपके अंदर नम्रता है, प्रेम है, और तुम अपने अहंकार को बनने नहीं देते हो. अब देखो, जब तुम अकेले अकेले साधना करो तो तुम्हारे अहंकार बन रहा है, तुम्हें पता चलेगा क्या? जो लोग मेरे पास रहते हैं, जो शिष्य हैं, जब मैं उनके अंदर अहंकार बनता हुआ देखती हूँ, तो फिर मेरी ये कोशिश होती है कि उसका अहंकार इसके पहले कि बहुत बड़ा हो के वो राक्षस उसी को खा जाए, तो इसका अहंकार दूर करना चाहिए. पर कभी कभी हमारे से प्यार का बड़ा दावा करने वाले लोग, जब हम उनका अहंकार तोड़ते हैं तो वो हम ही से नाराज हो जाते हैं, गुस्सा हो जाते हैं. उन्हें लगता है ये कौन होते हैं जो हमको टोक रहे हैं, ये कौन होते हैं जो हमको रोक रहे हैं, ये हमको मना कैसे कर रहे हैं. और फिर उनका वो छोटा सा अहंकार उनको बर्बाद कर देता है. इसलिए किसी गुरु के संरक्षण में जब साधना आप करते हैं तो अनुभूतियां तो बहुत सारी आएंगी, अनुभूतियाँ बहुत सारी आएंगी, शक्तियाँ भी बहुत सी जग सकती हैं. ऐसी शक्ति जग सकती है जैसे मैंने कहा ना, वो होने वाली घटनाओं का उसको पहले पता लग जाता था. दूसरा, वो जिसको जो बोल दे वो भी होने लग जाता था. भाई यहीं से दिमाग खराब हो गया, फिर उसने अपनी दुकान खोल ली. दुकान समझ रहे हो, उसने अपना आश्रम बना लिया. और फिर वो बैठ गया और लोग आ गए, और फिर चढ़ावा आ गया, और फिर पैसे आ गए, और फिर फल आ गए, वो गुरुजी बन गया, गुरुजी की जय जयकार लगी होने. मुश्किल से 2 साल भी नहीं लगे, सारी एनर्जी खपत हो गई ठन ठन पाल होके. किसी का वो पैसे ज्यादा हो गए ना, तो किसी को ब्याज पे चढ़ा दिए, माने गुरुजी और ब्याज पे पैसे चढ़ाए, और अपने चेले के साथ पार्टनरशिप कर लिया कि बिजनेस में मेरा भी है ना, 50% मेरा भी रखते. तो जिसको 50% पार्टनरशिप में पैसा दिया वो चेला पैसा खा गया, जिसको ब्याज में दिया वो चेला ब्याज भी खा गया, पैसा भी खा गया, मूल भी खा गया. और गुरु चेला आपस में लड़े, एक दूसरे को पिटाई करी, थाने में रिपोर्ट हो गई, गुरु जी भी थाने में, चेला जी भी थाने में. अब आप सोच के देखिए, बाबा जी थाने में बैठे हुए कैसे लगते होंगे.
अब ये है कि मैंने उसको चूंकि डांट दिया था तो वो हमें छोड़ गया था, मुझे छोड़ के वो किसी और बड़े गुरुजी के पास चला गया, फिर उनका चेला बन गया। जब मुझे मालूम हुआ मैंने तो कुछ नहीं कहा, मैंने कहा मैं क्यों बोलूं, अपने आप पता लग जाएगा। वो वही हुआ, एक साल में उनको भी दिन में तारे दिखा दिए, कहते नहीं हमको नहीं रखना चाहिए था, आप बता देते। मैंने कहा महाराज मैं क्यों बताऊं, ये मेरा काम तो नहीं ना कि आप इसको रखो या इसको नहीं रखो, आपकी मर्जी है आपकी इच्छा है। लेकिन वो व्यक्ति तमोगुणी था रजोगुणी था, इसीलिए वो जब सुधर नहीं पा रहा था और हम थोड़ा कड़क उसके साथ हो गए तो वो भागा था। कहानी तो इतनी सी है। कहने का भाव क्या है, शुद्धि बहुत आवश्यक होता है। शुद्धि किसकी, चित्त की। चित्त मींस द सबकॉन्शियस माइंड। Now, the desires which arise in your conscious mind are maybe few, but what you have in your subconscious is huge. Huge number of desires are sitting latently over there in the subconscious. So if you don't know how to purify and clean up your subconscious, you can be in a very big trouble, if not today, then definitely tomorrow. And cleaning up of the subconscious means that you are being supervised. You are being observed. And wherever your ego balloon gets bloated, somebody should prick it. And that somebody is a guru. But as such, if you have the desired purity of mind, and if you do the preparation to do this sadhana typically, then it is a very powerful sadhana. It's a very, very powerful sadhana, without any doubt. जो भ्रू मध्य पर ध्यान करना चाहता है, गुरु चक्र या आज्ञा चक्र जिसको कहते हैं, जो इस पर ध्यान करना चाहता है, तो अपने मन की थोड़ी तैयारी अच्छी करे। मैंने राग नहीं, द्वेष नहीं, क्रोध नहीं। अब वो हम देखो, मैं कहूँ क्रोध नहीं, तुम कह दो हाँ जी हम क्रोध नहीं करेंगे, इतने से तो बात नहीं बन जाएगी। बात कैसे बनती है कि तुम्हें नजर रखनी पड़ेगी कि मन में क्रोध क्यों आता है और कब आता है। लेट्स से सुबह ये सबसे आगे बैठी थी और ये सज्जन सबसे आगे बैठे थे, वो जो बिल्कुल पीछे बैठे हैं, अगर उनके मन में ये इच्छा आ जाए कि यहाँ तो मुझे बैठना चाहिए था, और ये बंदा बड़ा चालू है, फटाफट आकर के बैठ जाता, हमको बैठने ही नहीं देता। पीछे कुछ लोग बड़ी जोर से हंस रहे हैं क्योंकि उनके मन में यह आया होगा कि ये आगे बैठ जाते हैं, हमको बैठने ही नहीं देते। जब मुझे कुछ चाहिए हो और वो चीज कोई और ले जाए तो क्या आएगा मन में? नहीं आएगा, बहुत जोर से आएगा। अच्छा, सामने वाला तो मजबूत, तो तुम अपना गुस्सा अंदर रख लोगे, और अगर सामने वाला है कमजोर तो तुम अपना गुस्सा तुरंत निकाल दोगे, तुरंत रसीद फाड़ के दोगे उसके हाथ में कि जाता कहाँ है, जरा रुक, इधर आ जरा, हाँ कम हियर, है ना, लेट मी टीच यू अ लेसन, यू डोंट नो हु आई एम। एंड देयर बिगिंस ऑल द अब्यूज एंड द एंगर गेट्स वॉमिटेड ऑन द पर्सन। For a sadhak, it is very important that you sit down every day and you take care of your mind properly, and you don't allow the pressure of emotions to build up inside. Because if too much pressure will get built up inside, the pressure cooker will whistle. Right? So if somebody is throwing their anger, simply know it that his whistle has blown.
Too much pressure was, you know, now it was beyond the capacity of that mind. They couldn't hold it. Hence, it comes out in form of anger. Then it comes in form of abuse. हमें इस बात का बहुत ध्यान रखना चाहिए कि बहुत ज्यादा इच्छाओं का जोड़ नहीं मन में करिए. बहुत सारी इच्छाएं व्यर्थ की मत बनाइए. अब पर मन है ना, कुछ तो करेगा. मन ना बच्चे जैसा है. तुम बच्चे को बोलो टिक के बैठ जा, बैठेगा. तुम बच्चे को बोलो बोलना नहीं है, वो हजार बार बोल देगा बोलना नहीं है, बोलना नहीं है, बोलना नहीं है. और चुप कर, चुप कर, चुप कर, चुप. तुम उसे बोलो फिंगर ऑन योर लिप्स, फिंगर ऑन माई लिप्स, फिंगर ऑन माई लिप्स, फिंगर ऑन माई लिप्स, फिंगर. यू कैन नॉट क्वाइटन अप अ चाइल्ड, यू कैन नॉट क्वाइटन अप अ बेबी. माइंड इज लाइक दैट चाइल्ड. Mind is like that baby who doesn't know how to be silent. Hence your mind is always demanding, I need this, I want this, I need this, I want this, I need this and I want this. What is this? It is like a fill in the blank. You can do whatever in that. You know, I will just say this. I want this and I want this and I want this and I want this. Now the whole load of this is going to be humongous, and that creates depression.